बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ सुहाजना गोश्त की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत मज़े का ये बनकर तैयार होता है। सुहाजना के फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं। आप इसे कीमे में भी बना सकती हैं, गोश्त में बना सकते हैं, चिकन में भी बना सकते हैं। तो रेसिपी बहुत आसान है, मज़े की है, मुकम्मल देखिएगा। अच्छी लगे लाइक ज़रूर करना है। तो चलें बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पैन में मैंने तकरीबन 3/4 कप ऑयल ऐड किया है। इसमें मैं बीफ ऐड कर रही हूँ, फैट्स के साथ है, बोन्स के साथ है, मिक्स गोश्त है। तो इसको हम ऑयल के साथ 2-3 से 4 मिनट के लिए थोड़ा-सा कुक कर लेंगे। अब गोश्त में हम अदरक और लहसुन ऐड करेंगे। अदरक और लहसुन के साथ 2 से 3 मिनट के लिए कुक करेंगे। उसके बाद हमने इसमें तमाम साबुत गरम मसाले कूट कर शामिल करने हैं। इसमें 1 सिनेमन स्टिक है, थोड़ी-सी लौंग है, थोड़ी-सी काली मिर्चें हैं, 1 बड़ी इलायची मैंने कूट ली है, ये ऐड कर देंगे। यहाँ अगर आप गोश्त शोरबे वाला बनाएँगे तो आप इसमें साबुत गरम मसाले भी ऐड कर सकते हैं। मगर आप गोश्त को जिस वक़्त सब्ज़ी के साथ बनाते हैं तो आप उसमें थोड़े-से गरम मसाले कूट कर शामिल किया करें, जो कि मुँह में नहीं आते हैं। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे गरम मसालों के साथ भी 1 से 2 मिनट के लिए। और उसके बाद हमने फिर इसमें प्याज शामिल करनी है। ये 2 दरमियाने साइज़ की प्याज हैं। इसको डालने के बाद इसके साथ भी हमने इसको 1 से 2 मिनट के लिए कुक करना है। बस जस्ट हमने प्याज को नरम करना है। प्याज इस वक्त आप देख सकते हैं नरम हो चुकी है। तो बस अब हमने इसमें पानी शामिल करना है गोश्त को गलाने के लिए। ये तमाम प्रोसेस आप कुकर में भी कर सकते हैं अगर आप गोश्त को जल्दी गलाना चाहते हैं तो। मैं तकरीबन 1.5 गिलास पानी इसमें शामिल कर रही हूँ। साथ ही इसमें 1 से 2 टीस्पून नमक भी शामिल कर दूंगी। और उसके बाद हम इसको ढककर रख देंगे जब तक गोश्त गल नहीं जाता। गोश्त इस वक्त गल चुका है, थोड़ा बहुत इसमें पानी भी मौजूद है, वो बाद में हम ड्राई करेंगे जिस तक हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर आपने गोश्त की और सब्ज़ी की क्वांटिटी के मुताबिक ऐड करने हैं। मैंने इसमें 3 बड़े साइज़ के टमाटर ऐड किए हैं। इसको मिक्स कर लेंगे, तमाम स्पाइसेस भी साथ ही शामिल कर देंगे। मैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग 2 से 3 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें शामिल कर रही हूँ। 1 टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्चें शामिल करेंगे। क्वार्टर टीस्पून हल्दी शामिल कर देंगे। 2 से 3 टीस्पून कुटा हुआ धनिया शामिल करेंगे। मिक्स कर लेंगे इनको अच्छे तरीके से। अब इन्हें कवर करके रखेंगे 4 से 5 मिनट के लिए ताकि टमाटर इसमें सॉफ्ट हो जाएं। टमाटर इस वक्त सॉफ्ट हो चुके हैं। मिक्स करेंगे, टमाटर को मैश कर लेंगे। टमाटर मैंने मैश कर लिए हैं। अब हम इसमें सुहाजना शामिल करेंगे। सुहाजना की क्वांटिटी अपनी मर्ज़ी से आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। ये हाफ़ केजी है और इसको मैंने बॉईल कर लिया है एक दफ़ा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा कड़वा होता है। अगर आप इसकी कड़वाहट पसंद करते हैं तो एज़ इट इज़ फ्रेश भी शामिल कर सकते हैं। तो मैंने इसको एक दफ़ा बॉईल करने के बाद पानी इसका ड्रेन कर लिया है। अब हम सुहाने के साथ इसको मिक्स करेंगे। सुहाना की सब्ज़ी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। बीपी के पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा मुफ़ीद है। इसके अलावा शुगर पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा मुफ़ीद है और जो लोग मोटापे का शिकार हैं उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अभी मैंने इसमें यहाँ पर कटी हुई हरी मिर्ची ऐड कर दी हैं। मिक्स करेंगे, इसको कवर करके रखेंगे 5 से 7 मिनट के लिए बिल्कुल दम वाली आँच पर। इस वक्त 5 से 7 मिनट गुजर चुके हैं। ये काफ़ी अच्छा कुक हो चुका है, मगर अभी इसमें थोड़ा बहुत पानी मुझे फ़ील हो रहा है। तो कवर हटाकर हम इसको ड्राई कर लेंगे। जो है मैंने इसे कुक कर लिया है, इसका तमाम पानी ड्राई कर लिया है। इसमें मज़ीद कुछ भी शामिल नहीं करेंगे, बस इसको अभी हम डिश आउट करेंगे। स्वादिष्ट गोश्त की ये रेसिपी बहुत मज़े की बनकर तैयार होती है। आप इसे बीफ, मटन के अलावा चिकन में बना सकते हैं, मिन्स में बना सकते हैं। टेस्टी और इजी रेसिपी है, ट्राई कीजिएगा। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुझे दें इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा आऊँगी अच्छी सी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।